कुछ कमाल के लैप है जिनको घर पे ट्राई करने के बाद काफी मजा आएगा। और लास्ट में मैंने बताया है कि इस तरह का कहिया कैसे बनाए, तो उसको मिस मत करना। बट उन्हें देखने से पहले अगर आप लोग तुरंत इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को करते हो सब्सक्राइब, तो आपको रास्ते में पड़ा हुआ मिल सकता है 2000 का नोट। दोस्तों, एक लाइक करने से 2000 का नोट मिल रहा है, सिर्फ एक क्लिक ही तो करना है। नंबर 1, सबसे पहले इस तरह का सेल कनेक्टर लेकर इसके अगले भाग पर एलपी लगा के इस तरह का वायर कनेक्टर चिपका देना है। इसके पेंच को टाइट करके एक पेंसिल लेकर बीच में से चीर लेना है और फिर पेंसिल के अंदर के पदार्थ को निकालकर कनेक्टर में लगाकर पेंच से टाइट करने के बाद एक पेन लेकर इसके अंदर के रिफिल के स्प्रिंग को निकाल लेना है और स्प्रिंग के अगले वाले भाग को काट के इसे कनेक्टर में लेफ्ट साइड के होल में डाल के पेंच से कस लेना है। उसके बाद स्प्रिंग के दूसरे वाले भाग को पेंसिल के इस पदार्थ में लगा देना है, फिर इसमें सेल डाल देने हैं और ये लो तैयार है आपका कमाल का कहिया।